अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स, अल्लाह पाक सबको खुश और आबाद रखे। वेलकम टू माय चैनल रोशन पाक कुकिंग। आज हम बनाएंगे कराची की फूड स्ट्रीट की मशहूर रेसिपी बलोची टिक्का। बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही टेंडर और ऊपर से क्रिस्पी अंदर से जूसी, बहुत ही मज़े का बनता है। तो अपनी रेसिपी हम स्टार्ट करते हैं। बहुत सिंपल और ईजी है। इसके लिए सबसे पहले हम इसका मसाला रेडी करेंगे। मैंने मेहरान का फ्राई गोश्त मसाला लिया है, आप कोई भी ब्रांड का ले सकते हैं जो आपको पसंद हो। 2 टेबलस्पून हम इसका मसाला लेंगे और 1 टेबलस्पून हम इसमें भुना हुआ कुटा साबुत धनिया ऐड कर देंगे और 1 टीस्पून हम इसमें ऐड करेंगे चाट मसाला, ये भी मैंने मेहरान का लिया है। और 1 टीस्पून हम इसमें गरम मसाला ऐड कर देंगे और 1 टीस्पून ही इसमें काला नमक जाएगा और 1 टीस्पून ही हम इसमें आमचूर पाउडर ऐड करेंगे और साथ में हम ऐड करेंगे टाटरी 1/4 चम्मच और 1/4 चम्मच ही हम इसमें चाइनीज़ सॉल्ट ऐड कर रहे हैं। चाइनीज़ सॉल्ट आप स्किप भी कर सकते हैं। और जी 1 टीस्पून हम इसमें ऐड करेंगे लाल मिर्च पाउडर और साथ में हम इसमें ऐड कर रहे हैं कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को मैंने तवे पे रोस्ट किया था हल्का सा और हाथों से क्रश कर लिया है। 2 टेबलस्पून है ये हमारे पास और इसको हम इसके अंदर ऐड कर देंगे और साथ ही हम इसमें हाफ़ टी स्पून ज़ीरा पाउडर ऐड करेंगे। ये हमारा मसाला जो है तकरीबन रेडी हो चुका है। अब हम इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेते हैं। ये जो मसाला हमने रेडी किया है व्यूअर्स, ये तकरीबन आप 2.5 से 3 किलो चिकन के लिए जो है वो भी काफ़ी है। तो इसका मसाले का जो फ्लेवर होता है यूज़, वो बहुत स्ट्रॉन्ग फ्लेवर होता है। ये आराम से 2.5-3 किलो चिकन में आराम से यूज़ हो सकता है। अब हमारा दूसरा स्टेप है चिकन को फ्राई करना। ये मेरे पास चिकन है 1 केजी और इसको मैंने नमक और सिरका लगा के तकरीबन 1 घंटे के लिए भिगो के रख दिया था और उसके बाद इसे वॉश करके अच्छे तरीके से ड्राई किया है और एक इसको बारीक बारीक कट लगा लिए हैं। और चिकन को आपने अच्छे तरीके से ड्राई कर लेना है, गीला नहीं होना चाहिए। अब हमने इसको फ्राई करना है, डीप फ्राई करेंगे। ऑयल जो है वो आपने फुल हाई फ्लेम पे गर्म कर लेना है, फुल गर्म होना चाहिए ऑयल हमारा। हमने चिकन को डीप फ्राई करना है। चिकन मैंने 8 पीस करवा लिए थे। अब हम इसको एक एक पीस जो है वो उठा के ऑयल के अंदर ऐड करते जाएंगे और आराम आराम से इसको पलटते जाएंगे और आपने इसको लाइट सा गोल्डन कलर कर लेना है। और साथ में हम इसके अंदर जो है वो पेस्ट ऐड करेंगे, लहसुन और अदरक का पेस्ट ऐड करेंगे और साथ ही मैंने उसके अंदर 1 हरी मिर्च मोटी वाली जो है वो भी पीस ली थी। 4 चम्मच हम इसकी इसमें ऐड करेंगे और इसको आपने कवर नहीं करना, कवर किए बगैर ही आपने इसको आराम आराम से पलटते जाएंगे और इसको फ्राई करते जाएंगे। ठीक है, इसका यही तरीका है। तो जी ये है हमारे पास लहसुन अदरक का पेस्ट 4 चम्मच, इसके अंदर 1 हरी मिर्च मैंने पीसी हुई है और इसके साथ हम इसको फ्राई करेंगे। और तो एक मिनट हम इसको इसके साथ फ्राई करने के बाद 6 से 7 हरी मिर्चें जो हैं वो इसके अंदर मोटी वाली हरी मिर्चें आपने लेनी हैं क्योंकि ये बड़ा तीखा सा होता है, तो वो हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। और अब हम इसको अच्छे तरीके से आराम से पलटते जाएंगे पीसेस को, ताकि चिकन जो है वो टूट ना जाए और आराम से फ्राई करते जाएंगे। याद रखिएगा कवर लगाए बगैर आपने इसको पकाना है और ये इसी तरह से ही गल जाएगा। बड़ा खूबसूरत सा, ये बहुत मज़ेदार सा यम्मी सा हमारा चिकन तैयार होगा। इसको आपने अच्छे तरीके से फ्राई करना है, यहाँ तक फ्राई करना है यहाँ तक कि इसका गोल्डन ब्राउन कलर आ जाए। ठीक है, सारी चीज़ें इसमें हरी मिर्ची वगैरह जो भी हमने डाली वो सारी चीज़ें इसमें फ्राई हो जाएंगी। तो आप देख सकते हैं कि हमारा चिकन जो है वो बड़े अच्छे तरीके से फ्राई हो चुका है, गोल्डन ब्राउन कलर इसका आ चुका है। अब हम इसको एक अलग बर्तन में निकाल लेंगे स्टेनर की मदद से। कोई भी छलनी जो आपके पास अवेलेबल हो आपने उस तरीके से इसको निकाल लेना। ये देखिए चिकन हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है, कलर भी बहुत खूबसूरत आया है, आप देख सकते हैं, और मिर्चें भी फ्राई हो चुकी हैं। तो अब हम इसके ऊपर जो मसाला हमने इसका तैयार करके रखा था वो सारा मसाला इसके ऊपर हम जो है वो डाल देंगे। हाँ, आपकी अपनी मर्ज़ी है, आप तीखा खाना चाहते हैं, आप लाइट खाना चाहते हैं, आपकी जितनी चॉइस है वो आप उसी हिसाब से इसके ऊपर मसाला जो है वो डाल दें। तो मैंने अपने हिसाब से दरमियाना सा मसाला ऐड किया है। और अब हम इसके ऊपर लेमन जूस की भी आपकी मर्ज़ी है, आप जितना डालना चाहे कम या ज़्यादा, जितना आपको अच्छा लगता है। तो ये जी वाहिद चिकन है जो आप किसी और चटनी के बगैर भी आराम से खा सकते हैं, इसको बहुत मज़ेदार बनता है ये।
इंशाल्लाह आपको पसंद आएगा, लाज़मी ट्राई कीजिएगा। दही के साथ, पराठे के साथ, नान के साथ आप सर्व कर सकते हैं। इंशाल्लाह आपको ये वीडियो पसंद आएगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर लाज़मी कीजिएगा। जो चैनल पर न्यू हैं वो सब्सक्राइब कर दें। आप सबका बेहद शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।